हेलो। अपडेट ये है कि मैं आपको खुश लग रहा हूँ। इसका मतलब ये है कि हम लोगों ने माशाल्लाह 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 हम लोगों ने जो 2022 मॉडल का जो ट्रैक्टर देखा था वो हम लोगों ने बाय कर लिया। माशाल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का लाख करोड़ शुक्र है। ट्रैक्टर अब हमारा हो चुका है। ट्रैक्टर वो फील्ड्स में काम कर रहा है तो उसको लेकर आ रहे हैं यहाँ पर। हम उसके कुछ चीज़ें देखनी है, इंजन नंबर, चेसी नंबर, पेपर्स के साथ उसको मैच करना है कि वो क्या सारा क्या सीन है। वैसे तो देख लिया, फिर भी एक बार तसल्ली करनी है। तो लेट्स सी, ट्रैक्टर आता है मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, ये देखें ज़रा, ये बड़ा प्यारा सा व्यू है। एक बादल कितने प्यारे हैं और मज़े का सीन है यार।